ये जो कफ सिरप आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, ये आपकी जान भी ले सकता है। जो बॉडी आप स्क्रीन में देख रहे हैं वो उसी बच्चे की बॉडी है जो एक कप सिरप पी करके स्वर्ग सुधार गया है। और ऐसे ही 16 बच्चे और हैं जो अपने जान से हाथ धो बैठे हैं, क्योंकि इस सिरप में कुछ ऐसी चीजें पाई गई है जो डायरेक्ट किडनी फेलियर का रीजन बन रही है। अगर आपके घर में और या फिर आपके आसपास में कभी आपको इस तरह का कोई सिरप दिखे तो भाई जल्दी इसको पकड़ो और बाहर फेंको और अपने आप को और अपने घर वालों को मरने से बचाओ। जितना हो सके इस वीडियो को लोगों तक शेयर करो, क्योंकि आपका एक शेयर बहुत लोगों की जान बचा सकता है।